हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे जियो F50Y उसका चार्जिंग कनेक्टर कैसे चेंज करते हैं। चलिए तो इसे पहले हम ओपन कर लेते हैं। ओपन कर लेने के बाद हमें ये रिमूव करना होगा। इसे भी हम रिमूव कर लेंगे क्योंकि हमें नीचे से हिट करना होगा। जब चार्जिंग कनेक्टर जब बिठाएंगे हम तो इसे नीचे से हिट करना होगा। तो इसे निकाल लेते हैं। चलिए ये निकल गया। चलिए अब हम नया चार्जिंग कनेक्टर लेते हैं। देखिए ये हमने ले लिया चार्जिंग कनेक्टर। अब हम क्या करेंगे, इस पर थोड़ा सा फ्लैक्स लगाएंगे और इसे सोल्ड करेंगे ताकि उसके पॉइंट अच्छे से पॉलिश हो जाए। अगर हम इसे पॉलिश नहीं करेंगे तो ये ठीक से बैठेगा नहीं, तो इसलिए ये हमें ज़रूर करना है। अब हम इसे पुराने वाले चार्जिंग कनेक्टर को रिमूव कर लेंगे और मदरबोर्ड के ऊपर थोड़ा सा वज़न रखेंगे ताकि ये हिले नहीं। हम थोड़ा सा फ्लैक्स लगा कर अभी इसे रिमूव करेंगे। ज़्यादा हीट ना दे और जब हीट अच्छे से हो जाए तो इसे अधर उठा ले। ज़्यादा ताकत से इसे खींचे नहीं। अगर हम खींचेंगे तो इसके ट्रैक उखड़ जाएंगे। तो हमें आराम से जेंटली इसे रिमूव करना है। बस जैसे ही अच्छे से हीट हो जाएगा हमें बस उठा लेना है। थोड़ा सा इंतज़ार करना है। जब ये अच्छे से पूरा उसकी चलिए देखिए इस तरह से उठा लेना है बस। और अब नया वाला लगा लेते हैं। ये अच्छे से फिक्स बैठना चाहिए। देखिए इस तरीके से अब ये बैठ चुका है। अब हम थोड़ा सा फ्लैक्स इसके पीछे के पॉइंट पर लगाकर इसे अच्छे से सोल्ड कर लेंगे। देखिए अब ये सोल्ड हो चुका है। चलिए अब हम इसे एनसी थिनर से क्लीन कर लेते हैं। थोड़ा सा ब्रश पर लगाकर इसे क्लीन कर लेंगे। इसे अंदर बाहर दोनों तरफ से क्लीन करना है। देखिए इसे जैसे ही हमने रिमूव किया था वैसे ही इसे वापस लगा देंगे। इसके जो होल होते हैं उसे मैच कर कर लगाएंगे।
देखिए अब ये बैठ चुका है। अब हम इसे मिडल में लगा लेते हैं। इसे मिडल में लगाकर हम चेक करेंगे कि चार्जिंग कनेक्टर जो हमने नया लगाया है ये वर्क कर रहा है या नहीं। तो चलिए देखते हैं। अब बैटरी लगा लेंगे। चलिए ये तो हो चुका है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर कीजिए और इसी तरीके से हमारे साथ जुड़े रहिए। थैंक यू सो मच। देखिए ये हो रहा है चार्जिंग।